Hello guys and welcome back to another video from Unacademy Studios Placebo. In this video we are going to talk about very important topic, that is transcription. Okay, in the previous video we have talked about the replication process. Hum wahan par baat kar chuke the that how does the DNA replicate itself and how does the DNA used to make its own copies. Because what is replication? Replication means to form own replica. यानी कि खुद की copies बनाने वाला जो mechanism है, that is replication. एक बार जब DNA की खुद की copy बन गई, now it's the function of DNA to transcribe. Okay? So firstly, the DNA is going to convert itself into another DNA, that is its copy, with the help of a process called as replication. But after that, it is going to transcribe and it is going to convert itself in the form of mRNA. ये जो process है, इसके बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं. And in the next lecture, just after genetic codes, we will be talking about translation. Okay, translation means the conversion of mRNA into polypeptide chain or the protein. Okay, so when the mRNA got converted into protein or polypeptide, that process is basically called as the translation process. Alright, so आज हम transcription के बारे में detail में पढ़ने वाले हैं, कुछ aspect of prokaryotic transcription mechanism and some aspects of eukaryotic transcription mechanism also. So before starting this lecture, I would like to tell you something about myself, that my name is Vipin Kumar Sharma and I am mentoring the students for different kind of medical entrance examinations such as NEET, AIIMS and JIPMER from last 3 years, and I have mentored more than 2 lakh pre-medical aspirants. I have qualified various entrance examinations at UG and PG level, jisme se PIIMS, AICET, AIIMS, AICET, CUCET, NEET, JIPMER, IIT JAM, TIFR, kuch important entrance examinations hain. I have written several books also for pre-medical entrance examinations, jo ki aap logon ko jo hai Amazon par mil sakti hain. So I have already published 3 books and several scientific articles also. Basically, थोड़ा सा आगे बढ़ता हूँ और अपने कोर्स के बारे में आपको बता देता हूँ, दैट व्हाट आई एम गोइंग टू टीच इन द प्लस प्लेटफॉर्म. व्हाट इज द कोर्स स्ट्रक्चर दैट आई एम गोइंग टू डिलीवर. सो आई एम गोइंग टू डिलीवर द कोर्स फॉर 2020 एस्पिरेंट्स हु आर गोइंग टू अपियर फॉर नीट, एम्स और जिपमर एंट्रेंस एग्जामिनेशन. नीट एम्स के अपियर होने वाले स्टूडेंट्स के लिए, 2020 वाले स्टूडेंट्स के लिए हम लोग कुछ वीडियोज बनाने वाले हैं फॉर बायोलॉजी. सो देर आर बायोलॉजी वीडियोज, कंप्लीट बायोलॉजी वीडियोस, जो कि मैं और काफी सारे और एजुकेटर्स मिलके वहां पर डालेंगे. आप उन वीडियोस को एक्सेस कर सकते हैं व्हाइल टेकिंग द सब्सक्रिप्शन. ओके, सो देयर आर सम इंपॉर्टेंट थिंग्स दैट नीड टू बी कंसीडर्ड बिफोर टेकिंग द प्लस सब्सक्रिप्शन, दैट व्हाट आर द एडवांटेजेस. प्लस सब्सक्रिप्शन अगर हमने लिया तो उसकी एडवांटेजेस क्या क्या होंगी. प्लस सब्सक्रिप्शन का सबसे इंपॉर्टेंट एडवांटेज जो है वो है कोचिंग जैसा सारा का सारा पैटर्न. ओके, कोचिंग जैसा पैटर्न. If you are going to coaching, then what did you expect? The very first thing is regularity. Here also, your regularity will be maintained because each and every teacher has a fixed schedule. Har teacher ek fixed schedule par aakar aap logon ko padhayenge, to ek time jo hai wo aapka maintain hoga. Aisa nahi hai ki koi bhi teacher randomly kabhi bhi aa raha hai ya fir aap kabhi bhi aake padh rahe hain. Aisa nahi hai. Aap recorded lectures kabhi bhi dekh sakte hain, but live jo lectures hai wo bilkul usi time par honge jab wo schedule honge. So there is some sort of schedule and regularity. Second important thing is notes. All right, so notes will be provided by the educator. जो भी हम पढ़ाएंगे आपको प्लस प्लेटफॉर्म पे, उस चीज के नोट्स जो है आपको एज इट इज डाउनलोड करने के लिए मिल जाएंगे. जस्ट आफ्टर अपलोडिंग द लेक्चर आप उन सारे नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं, और उसी से आप अपना रिविजन भी कर सकते हैं, आप उससे अपनी तैयारी भी कर सकते हैं. सो दैट इज अबाउट नोट्स. देन द नेक्स्ट इज इंटरेक्शन. ओके, इंटरेक्शन. जब आप एक एजुकेटर से बिल्कुल लाइव पढ़ेंगे, एट दैट पर्टिकुलर टाइम ओनली यू कैन इंटरैक्ट विद योर एजुकेटर. ओके, यू कैन आस्क हिम सेवरल क्वेश्चंस ड्यूरिंग द लेक्चर. आपको समझ लीजिए कोई चीज अगर समझ में नहीं आई तो जस्ट उसके बाद ही आप अपना कमेंट जो है लिख सकते हैं, आप अपना डाउट जो है कमेंट में लिख सकते हैं. दैट विल बी पॉप्ड अप और वो जो है आपको ऊपर दिखाई देगा, आपका क्वेश्चन भी, और उसके नीचे जो एजुकेटर आपको आंसर देगा लाइव वो भी आपको सुनाई देगा, और उस शीट पर आपको सब कुछ. कहने का ही मतलब है देयर इज सम सॉर्ट ऑफ लाइव इंटरेक्शन बिटवीन द एजुकेटर एंड स्टूडेंट, जो कि बहुत ही ज्यादा अच्छी बात है. सो ऑनलाइन में भी आपको जो है काफी सारी चीजें, काफी सारे फीचर्स ऐसे मिलेंगे विच आर रिलेटेड टू द ऑफलाइन टीचिंग. देन
In my lectures, you will be getting NCERT valuable points, all the important points of NCERT, then several tricks to understand some things which cannot be understood. Okay? कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो आपको समझना नहीं होता, जिनको सिर्फ याद करना होता है, उन सब चीजों के लिए आपको ट्रिक्स मिलेंगी. देन द एक्स्ट्रा एज NCERT, बिकॉज देर आर ऑलवेज सम क्वेश्चंस जो कि NCERT के बाहर से आते हैं, उन क्वेश्चंस को भी हम आसानी से टैकल कर पाएंगे. आफ्टर दैट हम लोग वीकली क्विजेस और वीकली जो है आपके डाउट सेशंस भी रखेंगे. सो जैसे ही आपका कोई टॉपिक खत्म होता है, उसके जस्ट बाद आपके उस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी डाउट्स होते हैं, आप हर डाउट को क्लियर कर सकते हैं उस पर्टिकुलर डाउट सेशन के अंदर. And to take the benefit of this course, you can use the code VIPINLIFE. If you will use this code, you will be directly getting 10% discount on the subscription price. So there are some educators. These are some educators jo ki aap logon ko padhayenge, top educators of NEET and AIIMS category for physics, chemistry and biology. And they will be teaching you during this year. Okay? Is pure saal aapki jo taiyari ka zimma hai, wo in sare educators ka hoga. Now, if you will take the plus subscription for 1 month, then the price or the fees is basically 5,000 rupees per month, which is very high. But if you will take the subscription for 12-month project, then the price is 2,000 rupees per month, which is as cheap as compared to a tuition class. Okay? Usse bhi thoda bahut aapko kam mein hi padega. Tuition classes se bhi tifayati daam par yahan par aapko bahut sare educators mil rahe hain, 20 top educators mil rahe hain, aur uske baad un sabhi ki jo videos hai, wo bhi aap directly access kar payenge. And after writing this code, that is VIPINLIFE, and applying this code, you will even get 10% discount. Jo pehle 25,000 tha, usme bhi aapko 10% discount milega, and the total cost will be 22,500. So make sure that if you will take the plus subscription, you will enter this code VIPINLIFE. Alright? So now let's proceed to the topic and let's get into the transcription machinery, transcription mechanism. Samajhne ki koshish karte hain transcription ki ek ek cheez ko. सबसे पहले तो व्हाट इज सेंट्रल डॉगमा एंड हाउ डज द सेंट्रल डॉगमा एग्जैक्टली वर्क्स. फ्रांसिस क्रिक जो साहब थे, ओके, क्रिक साहब, उन्होंने अपना सेंट्रल डॉगमा का मैकेनिज्म जो था बताया था. वॉटसन ऑन क्रिक में जो क्रिक साहब थे वो है ये. तो इन्होंने क्या बताया था, दैट डीएनए यूज्ड टू रेप्लिकेट इटसेल्फ, जो कि हमने फर्स्ट स्लाइड में डिस्कस किया था, विद द हेल्प ऑफ अ प्रोसेस कॉल्ड एज रेप्लिकेशन. देन दिस डीएनए इज गोइंग टू बी कन्वर्टेड इनटू एमआरएनए, दैट इज मैसेंजर आरएनए, with the help of a process called as transcription, and this mRNA is going to be converted into protein with the help of another important process called as translation. So there is the conversion of DNA into DNA, forming the copy, forming the replica with the process replication. Replication ka matlab hi hai copy karna. Then mRNA ka conversion protein mein hota hai, translation ki usse mechanism se. लेकिन जो डीएनए से एमआरएनए बनेगा, जो हम आज पढ़ने वाले हैं, दैट इज बेसिकली द ट्रांसक्रिप्शन. सो व्हाट इज ट्रांसक्रिप्शन, इट इज द कन्वर्जन ऑफ डीएनए इनटू आरएनए. डीएनए का आरएनए में कन्वर्ट होना इज द ट्रांसक्रिप्शन. नाउ द कॉम्प्लीमेंटेरिटी गवर्न्स द ट्रांसक्रिप्शन. ट्रांसक्रिप्शन में भी जो है कॉम्प्लीमेंटेरिटी होती है. अब आप एक चीज देखिए कि अगर दिस इज योर डीएनए स्ट्रैंड, ओके, लेट्स से देयर आर टू डीएनए स्ट्रैंड्स, टू डीएनए स्ट्रैंड्स यूज टू सेपरेट, और उसके बाद जो है एक डीएनए स्ट्रैंड आपका टेम्पलेट का काम करेगा. ना वो हम अगली स्लाइड में पढ़ेंगे कि टेम्पलेट क्या होता है, कोडिंग स्ट्रैंड क्या होता है. लेकिन अगर ये आपका डीएनए है, दिस इज कॉल्ड डीएनए, अगर आप इस डीएनए को ओपन कर देते हैं, ओके, सो देयर आर टू स्ट्रैंड्स, दिस इज द फर्स्ट स्ट्रैंड, दिस इज द सेकंड स्ट्रैंड. नाउ दिस स्ट्रैंड, लेट्स से दिस इज द टेम्पलेट स्ट्रैंड, सो दिस विल वर्क एज अ टेम्पलेट. और टेम्पलेट क्या होता है, टेम्पलेट वो होता है जिसकी रेस्पेक्ट में दूसरा स्ट्रैंड आपका तैयार होगा. तो इसके रेस्पेक्ट में आपका अब आरएनए तैयार होगा. तो जाहिर सी बात है आरएनए भी तैयार होगा. सो जस्ट इसके कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयर्स ही आएंगे उसके जस्ट पास. फॉर एग्जाम्पल यहां पर हम कुछ बेसिस ले लेते हैं, हम कुछ यहां पर बेसिस ले लेते हैं. फॉर एग्जाम्पल ए टी जी सी ए टी जी, ओके. सो नाउ दिस इज द डीएनए. अगर हम इसका आरएनए बनाएंगे, अगर हम इसका आरएनए बनाएंगे तो भी कॉम्प्लीमेंटेरिटी प्रिंसिपल लगेगा. लेकिन वहां पर क्या होगा, वहां पर टी की जगह यू आ जाएगा. आपको भी ये बात अच्छे से पता है कि यूरेसिल इज प्रेजेंट स्पेसिफिकली इन आरएनए ओनली. आरएनए में आपका यूरेसिल प्रेजेंट होता है. तो यहां पर ए है तो इसके बगल में आपका यूरेसिल आ जाएगा. देन थायमिन है तो ए आ जाएगा. देन यहां पर सी आ जाएगा. यहां पर जी आ जाएगा. देन यहां पर अगेन यू आ जाएगा, ए आ जाएगा, सी आ जाएगा, एंड सो ऑन.
So the mRNA और the RNA simply RNA बोल के चलते हैं यहाँ पर RNA जो है वो synthesize हो सकता है DNA के template से by showing the principle of complementarity. Complementarity principle को show करके ये सारी चीजें जो है आसानी से हो सकती हैं. लेकिन यहाँ पर जो है आपकी ये चीज एक्स्ट्रा आएगी, दैट इज योर यूरेसिल. योर यूरेसिल विल बी एन एक्स्ट्रा कॉम्पोनेंट, योर यूरेसिल विल बी एन एक्स्ट्रा एलिमेंट ऑफ आर एन ए विच इज नॉट प्रेजेंट इन डीएनए. तो कॉम्प्लीमेंटेरिटी तो यहाँ पे मेरे दोस्त होगी, लेकिन यहाँ पर जो है यूरेसिल प्रेजेंट होगा एडेनिन के साथ. इट मीन्स दैट थायमिन विल नॉट बी प्रेजेंट, द यूरेसिल विल प्रेजेंट एट द प्लेस ऑफ थायमिन. थायमिन की जगह आपका यूरेसिल यहाँ पर प्रेजेंट होगा, विच विल बी बॉन्डिंग विद एडेनिन विद द हेल्प ऑफ टू हाइड्रोजन बॉन्ड्स. हमें ये पता है कि ए यूज टू बॉन्ड विद टी विद द हेल्प ऑफ टू हाइड्रोजन बॉन्ड्स एंड सी यूज टू पेयर विद जी विद द हेल्प ऑफ थ्री हाइड्रोजन बॉन्ड्स. हियर यहां पर क्योंकि टी को रिप्लेस कर रहा है यू, तो बॉन्डिंग पैटर्न जो है अप्रोक्सीमेटली सेम रहेगा और आपके दो हाइड्रोजन बॉन्ड्स की मदद से वो चीजें जो है आपस में लिंक हो जाएंगी, जुड़ जाएंगी. नाउ द ट्रांसक्रिप्शन अनलाइक रेप्लिकेशन कैन बी डन एट डेफिनेट सेगमेंट. यानी कि डीएनए रेप्लिकेशन अगर एक बार स्टार्ट हो गई तो वो पूरे सेल में होगी, पूरे सेल में जितना भी जेनेटिक मटेरियल है सारा का सारा रेप्लिकेट होगा. ऐसा नहीं है कि आप ऐसे कह सकते हैं कि चलो यार P53 के जीन का रेप्लिकेशन कर दो. दिस इज रियली नॉट पॉसिबल. इफ द सेल हैज टू डिवाइड, द सेल हैज टू रेप्लिकेट ऑल ऑफ इट्स कॉन्टेंट, ऑल ऑफ इट्स जेनेटिक मटेरियल इन अ सिंगल टेक. दैट इज वट वी रीड इन रेप्लिकेशन. सो इफ दिस इज द डीएनए, इट यूज टू रेप्लिकेट and it used to form the same copy, और ये पूरे DNA की ही बनेगी. But in transcription, you can go specifically. Firstly, out of these two DNA strands, one is going to be template. Okay, ये आपको अभी समझने की जरूरत नहीं है, आप बस ये याद कर लीजिए कि टेम्पलेट होता है एक स्ट्रैंड, एक कोडिंग स्ट्रैंड होता है. अब ये क्या होते हैं वो मैं आपको अगली स्लाइड्स में बता दूंगा. अभी के लिए one thing is going to be template and the next one is going to be coding. So, जो टेम्पलेट स्टैंड होगा यहां पर, टेम्पलेट स्टैंड समझ लीजिए इसके रेस्पेक्ट में बनता है हमेशा आपका आरएनए. सो टेम्पलेट से जो मतलब कॉम्प्लीमेंट्री हम यहां पर आरएनए बनाएंगे वो एक स्मॉल सेगमेंट का भी हो सकता है. ये बिल्कुल भी जरूरी नहीं है कि आपको पूरे डीएनए की वहां पर कॉपी करनी है और पूरे डीएनए को इकट्ठा ट्रांसक्राइब करना है. दिस इज वेरी स्पेसिफिक थिंग, दिस कैन बी स्पेसिफाइड ओके for a particular segment, can be done on a definite segment of DNA of one strand. Okay? एक ही strand पर होता है ये, क्योंकि एक ही strand आपका template strand होगा. और दोनों strands पर क्यों नहीं होता वो हम next slide में बात करेंगे कि why both the strands of a DNA are not transcribed together. What are the problems? क्यों दोनों strands transcribe नहीं करते, क्यों सिर्फ एक template strand ही transcribe करता है, उसके पीछे भी एक बहुत बड़ा logic है. So, यहाँ पर क्या होगा आपका एक स्टैंड जो है, समझ लीजिए हमें इतना डीएनए जो है ट्रांसक्राइब करवाना है तो सिर्फ इतना ही डीएनए ट्रांसक्राइब होगा इसके बीच का. ओके, दैट विल ट्रांसक्राइब ओनली. सो दिस इज वेरी स्पेसिफिक अनलाइक रेप्लिकेशन. रेप्लिकेशन मतलब पूरा रेप्लिकेट होगा, सेल में जितना कॉन्टेंट है सारा रेप्लिकेट होगा. ट्रांसक्रिप्शन मतलब स्पेसिफाइड है, एक ही सेगमेंट होगा सबसे पहली बात तो, जो कि टेम्पलेट होगा. दूसरी बड़ी बात कि उस टेम्पलेट का भी एक स्पेसिफिक हिस्सा आप लोग ट्रांसक्राइब कर सकते हैं. समझ लीजिए एक जीन है यहाँ पर, P53 प्रोटीन का जीन है. आपके शरीर में कोई ऐसा केमिकल आया, आपके शरीर में कोई ऐसा समझ लीजिए ट्यूमर कॉजिंग एजेंट आया जिसको हमें न्यूट्रलाइज करना है, तो ट्यूमर सप्रेसर जीन्स एक्टिवेट हो जाएंगे. ट्यूमर सप्रेसर जीन्स डीएनए से एक्टिवेट होंगे, दे विल फॉर्म द एक्टिव एमआरएनए एंड दैट एमआरएनए विल इंस्टेंटली फॉर्म द प्रोटीन, क्योंकि हमें वहां पर एक्सप्रेशन की जरूरत है, हमें वहां पर प्रोटीन की जरूरत है. तो जो प्रोटीन बनेगा वो इंस्टेंटली बनेगा. ओके, और सिर्फ उसी चीज का बनेगा. समझ लीजिए हमें ट्यूमर सप्रेसर जीन की जरूरत है तो हम ट्यूमर एक्टिवेटिंग जीन को क्यों एक्टिवेट करेंगे जो कि उससे उल्टा काम कर रहा है. हमें वहां पर बहुत ही स्पेसिफिकली जो जीन चाहिए सिर्फ उसी की ट्रांसक्रिप्शन होगी, सिर्फ उसी की ट्रांसलेशन होगी. और यही सबसे इंपॉर्टेंट शॉट है यहाँ पर. ओके, तो यहां पर आप स्पेसिफिकली जा सकते हैं, इसीलिए यहां पर डीमार्केशन इंपॉर्टेंट होती है. डीमार्केशन मतलब आप लोग यहां पर स्पेसिफाई करेंगे कि हाँ यार ये जो जीन है इसे मुझे ट्रांसक्राइब करना है, तो डीमार्केशन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है यहां पर. व्हाई बोथ द स्टैंड्स आर नॉट कॉपीड ड्यूरिंग
ट्रांसलेशन, और यहाँ पर आप ट्रांसक्रिप्शन भी लिख सकते हैं, दोनों एक ही बात है, क्योंकि यहाँ पर जो है प्रोटीन और एमआरएनए हम दोनों की बात करेंगे. ऑलराइट, सो यहाँ पर आप ट्रांसलेशन के बाद जो है ट्रांसक्रिप्शन भी लिख सकते हैं. देयर आर नो इश्यूज इन दैट. ओके, दिस विल लीड टू द फॉर्मेशन ऑफ टू डिफरेंट प्रोटीन्स और टू डिफरेंट आरएनएज फ्रॉम सिंगल डीएनए. हाउ? ये एक सीक्वेंस है, ये एक सीक्वेंस है, दिस इज द डबल स्टैंडर्ड डीएनए. ये आपका डबल स्टैंडर्ड डीएनए है. डबल स्टैंडर्ड डीएनए का एक एक स्ट्रैंड अगर सेपरेट होगा तो वो एक एक एमआरएनए बनाएगा अपने साथ साथ. फॉर एग्जांपल, ये स्ट्रैंड यहाँ सेपरेट हो गया और यहाँ पर, और ये स्ट्रैंड आपका यहाँ पर सेपरेट हो गया. नाउ वन एमआरएनए विल बी फॉर्मड कॉम्प्लीमेंट्री टू दिस स्ट्रैंड एंड द अनदर एमआरएनए विल बी फॉर्मड कॉम्प्लीमेंट्री टू दिस स्ट्रैंड. ओके, आई होप दिस इज क्लियर. तो इसके कॉम्प्लीमेंट्री जो है आपका एक एमआरएनए बन जाएगा और दूसरे वाले के कॉम्प्लीमेंट्री भी आपका एक एमआरएनए बन जाएगा. तो यहां पर क्या हुआ, आपके दो mRNA बन गए विच आर डिफरेंट. Why? Because जहां पर जो चीज है कॉम्प्लीमेंट्री होती है पर वो आइडेंटिकल नहीं होती, वो दोनों अपोजिट पोलैरिटी में चलती हैं. तो आप ये कह सकते हैं कि बोथ ऑफ दीज स्ट्रैंड्स आर गोइंग टू बी कॉम्प्लीमेंट्री, दीज आर गोइंग टू बी कॉम्प्लीमेंट्री. अगर ये डीएनए इस डीएनए के कॉम्प्लीमेंट्री है तो ये आरएनए इस आरएनए के भी कॉम्प्लीमेंट्री होगा. तो ये आरएनए जो दोनों है ये कॉम्प्लीमेंट्री जरूर होंगे बट ये आइडेंटिकल नहीं होंगे. दे आर नॉट गोइंग टू बी सेम. आप कोई भी सीक्वेंस लिख के देखो, आप करके देखो, यू विल गेट द कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस बट यू विल नॉट गेट द आइडेंटिकल वन. फॉर एग्जांपल, अब मैं समझ लीजिए ये करके देखता हूं, ए ए ए सी टी जी. ओके, दिस इज द फर्स्ट सीक्वेंस. अब इसका मैं कॉम्प्लीमेंट्री अगर सीक्वेंस बनाता हूं तो क्या आएगा, टी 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 देन जी ए सी. अगर ये दोनों चीजें अलग अलग फॉर्म में चली भी गई टेम्पलेट के फॉर्म में तो यहां पर जो बनेगा आपका आरएनए वो बिल्कुल अलग होगा. एक में स्टार्टिंग में यू आ जाएंगे. ओके, जो ए के कॉम्प्लीमेंट्री बनेगा वहां पे स्टार्टिंग में यू आ जाएंगे और जो टी के कॉम्प्लीमेंट्री रहेगा वहां स्टार्टिंग में ए आ जाएंगे. कहने का ये मतलब है जब बेस पेयर कॉम्पोजिशन ही सेम नहीं है तो दोनों के दोनों स्टैंड आइडेंटिकल कैसे हो सकते हैं. दोनों के दोनों स्टैंड जो है बिल्कुल ही अलग होंगे. एंड दैट्स अ थंब रूल. कभी कभी ऐसा होता है कि पैलिंड्रोमिक सीक्वेंसेस आपको मिल जाते हैं, स्टार्टिंग और एंड बिल्कुल बराबर होता है और सेम बेस पेयर कॉम्पोजिशन होती है कि हाँ यार ठीक ठाक हो जाए. लेकिन उस केस में भी जो है प्रॉपर आइडेंटिकल स्ट्रैंड्स जो है जनरेट करना बिल्कुल ही मुश्किल है. तो जाहिर सी बात है ये दोनों जो है नीले वाले स्ट्रैंड्स और दोनों लाल वाले स्ट्रैंड्स आपस में कॉम्प्लीमेंट्री जरूर है. ओके, कॉम्प्लीमेंट्री होंगे नो डाउट बट दे आर नॉट एग्जैक्टली आइडेंटिकल और सिमिलर. सो ये जो है क्या करेंगे, दो अलग अलग प्रोटीन जनरेट करेंगे. सिंस द एमआरएनए इज डिफरेंट सो द कोड इज गोइंग टू बी डिफरेंट. एमआरएनए ही स्पेसिफाई करता है कि प्रोटीन पे कौन सा अमीनो एसिड आएगा. अगर यहां पर ए ए ए है, समझ लीजिए दिस इज कोडिंग फॉर फिनाइल एलेनिन, तो दैट विल कोड फॉर फिनाइल एलेनिन. एंड लेट्स से टी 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 इज कोडिंग फॉर लेट्स से आर्जिनिन, सो दिस विल कोड फॉर आर्जिनिन. सो एक प्रोटीन में आपका फिनाइल एलेनिन चला गया, दूसरे प्रोटीन में आपका आर्जिनिन चला गया, तो सिमिलैरिटी कहां बची? ना सिमिलैरिटी बची डीएनए में. ओके, डीएनए के दोनों स्ट्रैंड्स जो सेपरेट हुए उसकी वजह से जो कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड्स बने उनमें भी सिमिलैरिटी नहीं रही. तो आरएनए जो बनेंगे दोनों के दोनों डिफरेंट होंगे और उसके बाद जो प्रोटीन बनेगा दोनों के दोनों वो भी आपके डिफरेंट होंगे. सो दिस विल लीड टू द फॉर्मेशन ऑफ टू डिफरेंट प्रोटीन्स एंड टू डिफरेंट आरएनए एज वेल. आई होप ये समझ चुके होंगे. दिस इज द फर्स्ट प्रॉब्लम जो कि हमें फेस करनी पड़ती है. The second important problem is double stranded RNA will form a dimer. Dimer in the sense ये जो होगा pair up हो जाएगा. Just like DNA. DNA के जो दो strands होते हैं क्या होते हैं? आपस में complementary होते हैं. And due to that complementary base pairing, the two DNA strands will coil up together. Okay, and they will form some sort of bondings. DNA में आपस में bond बन सकते हैं, तो RNA में क्यों नहीं? Because वन आर एन ए इज गोइंग टू बी एग्जैक्टली कॉम्प्लीमेंट्री टू अनदर आर एन ए स्टैंड. ओके, क्योंकि ये टेम्पलेट है, ये कोडिंग है, तो समझ लीजिए यहां पर, और दोनों को टेम्पलेट मान भी सकते हैं आप कि दोनों के दोनों ही कोड कर रहे हैं अगर दोनों यहाँ पे इस केस में टेम्पलेट की तरह काम कर रहे हैं. लेकिन ऐसा होता नहीं है, यूजली ओनली वन इज टेम्पलेट. हेयर बोथ ऑफ दीज आर वर्किंग एज टेम्पलेट. तो क्या होगा, यहाँ पर आपके दोनों नीले वाले जो है वो भी कॉम्प्लीमेंट्री होंगे. समझ लीजिए इनको कभी मौका मिला एंड दे यूज टू कॉइल अप. And once the mRNA is going to coil up, once the RNA is going to coil up, ये translate नहीं हो पाएगा. That is for sure. So the translation will not occur
if the two mRNA segments will coil up together, will form a double-stranded RNA. So these are the two problems, jiski wajah se dono ke dono strands kabhi bhi saath mein transcribe nahi hote. Kya problems hai? Pehla to ye hai ki do tarike ke hamare paas RNA aur do tarike ke hamare pe protein ban jayenge. Dusra reason ye hai ki aapka yahan par kya hoga? Ho sakta hai RNA strands jo hai saath mein couple ho jaye. That will inhibit the translation process. Aage translation usse nahi hogi. So transcription unit ki hum baat karte hain. Transcription unit is what? It basically consists of three regions. What are those three regions? There is a promoter. Okay, promoter is the first region. Sabse pehle laga hota hai promoter. Kiske pehle laga hota hai? Wo hum aapko bataenge. There is a convention. Ki kaun si cheez kahan lagi hogi? Uska ek proper pattern hai. So there is a promoter. There is a structural gene and there is a terminator. So promoter which used to promote, so it will be initiating the transcription. Then there are structural genes. The region that need to be transcribed, jis region mein transcription honi hai, that is the structural gene. Then your terminator, jahan par aapka jo mRNA synthesize hua hai, wo terminate ho jayega. So ek pure jo DNA hai, usme teen tarike ke sequences hote hain hamare. Promoter, jahan par RNA polymerase jo hai bind karega. DNA dependent RNA polymerase, yani ki DNA se RNA banane wala enzyme aapka promoter par bind karta hai. Jaise hi wo promoter par bind kiya, aage jo structural gene hai usko pure usse pura mRNA bana dega. Aur kya karega? Starting mein mRNA nahi banta, ye hum prokaryotes ki baat kar rahe hain. Kyunki agar aap eukaryotes ki baat karenge, the processing is needed. Directly mRNA nahi banta, sabse pehle banta hai primary transcript. Uske bare mein bhi is lecture mein hum baat karenge. So mRNA jab bhi main use karun, aap baat kar lijiyega simple organisms ki. Directly mRNA kabhi nahi banta. Splicing ki zarurat padti hai, modifications ki zarurat padti hai. All right, so aapka jo hai yahan par kya ban chuka hai, aapka yahan par samajh lijiye primary transcript ban chuka hai. Hum eukaryotes ki baat kar rahe hain. To yahan par kya hua, structural gene se jo aapka primary transcript banega, then there is a terminator gene jahan par transcription process halt ho jayegi, terminate ho jayegi, that yes we have got the mRNA for the gene that we desired. Hame jitna mRNA chahiye tha utna hame mil gaya, to ab yaar isko terminate kar do. To wahan par ye teen genes honge. Then DNA dependent RNA polymerase acts only 5 to 3 prime direction. In DNA replication hum logo ne padha tha DNA polymerase bhi same 5 prime to 3 prime direction mein hi act karta hai. Aur isi wajah se one strand is continuous and the another strand is discontinuous, creating the Okazaki fragments. Okay, so 5 prime to 3 prime is the direction jahan par wo work karta hai. So the strand with 3 prime to 5 prime polarity is called as a template strand. Now this is something to be understood. Aasani se socho, thoda sa dimag lagao, sirf 2 minute suno, aap logon ko sab samajh mein aa jayega ki ye kya hoga. All right, let's say this is the DNA segment. Ab there are two DNA segments. One is 3 prime to 5 prime and one is 5 prime to 3 prime. Okay, ab yahan pe aapko jo hai RNA polymerase wo kaun si direction mein kaam karega, 5 prime to 3 prime. So it will be working in this direction because this is the 5 prime of new strand. Okay, 5 prime to 3 prime mein ye continuously work kar sakta hai. So this will be the template, not that one, because here 3 prime to 5 prime is the polarity of new strand and RNA polymerase cannot work in this direction. 3 prime to 5 prime wo kaam kar hi nahi sakta. To zahir si baat hai, template kaun sa hoga? Template wo hoga jisme naya strand jo banega wo 5 prime to 3 prime polarity ka bane. Iska matlab purana strand jo hai wo ulta hona chahiye. Yahan pe 3 prime to 5 prime agar purana strand hoga to hi naya strand 5 prime to 3 prime banega. And that's why ye jo 3 prime se 5 prime wala strand hai ise hum bolte hain template strand. Aur jo bach gaya, ओके, जो बच गया ये वाला 5 प्राइम टू 3 प्राइम वाला, उसे हम बोलते हैं आपका कोडिंग स्ट्रैंड. ओके, सो कोडिंग स्ट्रैंड उसे हम बोलते हैं. यहां पर उसकी जो है जो यू नो कंपोजिशन है वो बिल्कुल सेम होती है दूसरे स्ट्रैंड से जो आरएनए बनेगा उससे, क्योंकि अभी आपका आरएनए बना. सो दैट आरएनए इज गोइंग टू बी कॉम्प्लीमेंट टू दिस स्ट्रैंड. ये जो ऊपर वाला आपका टेम्पलेट स्ट्रैंड है इसका कॉम्प्लीमेंट्री होगा आरएनए. सिर्फ क्या यहां पे फर्क होगा कि बेस पेयरिंग में यू आ जाएगा. सो इट इज एग्जैक्टली सिमिलर टू द टेम्पलेट, यू नो एग्जैक्टली कॉम्प्लीमेंट्री टू द टेम्पलेट स्टैंड. और ये जो आपका डीएनए है दूसरा स्टैंड, ये भी एग्जैक्टली कॉम्प्लीमेंट्री है.
क्योंकि एक डीएनए में दो स्ट्रैंड है, अगर ये स्ट्रैंड है ए, ये स्ट्रैंड है बी, तो ए और बी कॉम्प्लीमेंट्री होंगे, इसमें कोई डाउट नहीं है, ए और बी हमेशा कॉम्प्लीमेंट्री होंगे, तभी ये बाइंड करेंगे. ओके, सो बी जो है दैट इज कॉम्प्लीमेंट्री टू ए, देयर इज नो डाउट इन दिस. बट इफ दिस ए इज एक्टिंग एज टेम्पलेट, तो इसका जो एमआरएनए बनेगा वो भी यार इसके कॉम्प्लीमेंट्री होगा, तभी तो एमआरएनए बनेगा. तो एमआरएनए जो बनेगा वो भी कॉम्प्लीमेंट्री होगा, यानी कि जो एमआरएनए है और जो स्ट्रैंड बी है बोथ आर आइडेंटिकल, बोथ आर सिमिलर, सिर्फ फर्क आएगा टी और यू में, बाकी ये दोनों सिमिलर है. तो जो 3-5 prime पोलैरिटी का स्ट्रैंड होगा दैट इज बेसिकली कॉल्ड एज द टेम्पलेट स्ट्रैंड, और जो एमआरएनए से मिलता जुलता स्ट्रैंड होगा आपका 5-3 prime पोलैरिटी का, दैट इज कॉल्ड एज द कोडिंग स्ट्रैंड. ऑलराइट, दैट इज कॉल्ड एज द कोडिंग स्ट्रैंड, एंड दिस विल बी डिस्प्लेस्ड ड्यूरिंग ट्रांसक्रिप्शन, क्योंकि जो आपका स्ट्रैंड होगा जो कि कोडिंग होगा, जो कि टेम्पलेट की तरह यूज नहीं हो रहा, उसे ट्रांसक्रिप्शन के दौरान डिस्प्लेस कर दिया जाएगा, जिससे कि आपका सिंगल आरएनए ही बने. ओके, सो सिर्फ टेम्पलेट को रखा जाएगा, टेम्पलेट विल बी सिलेक्टेड एंड द अदर सेगमेंट विल बी रिजेक्टेड और डिस्प्लेस्ड. सो ऑल द रेफरेंस पॉइंट्स, ओके, ट्रांसक्रिप्शन यूनिट में जितने भी रेफरेंस पॉइंट बनाए जाएंगे कि हाँ यार प्रमोटर कहाँ प्रेजेंट है, ओके, टर्मिनेटर कहाँ प्रेजेंट है, ये सारे जो रेफरेंस पॉइंट हम बनाते हैं, ये हम बनाते हैं कोडिंग स्ट्रैंड के रेफरेंस में. हम कोडिंग स्ट्रैंड को देखते हैं और फिर हम बोलते हैं हाँ यार जो प्रमोटर है ना वो कोडिंग स्ट्रैंड के इस साइड पे प्रेजेंट होगा, समझ लीजिए 5 prime पे, या फिर टर्मिनेटर जो है 3 prime पे प्रेजेंट रहेगा. इस तरीके की हम जो कन्वेंशन देते हैं वहां पर हम स्टैंडर्ड मानते हैं कोडिंग स्ट्रैंड को. ऑलराइट, टेम्पलेट को नहीं, कोडिंग स्ट्रैंड के रेफरेंस में नॉमेनक्लेचर किया जाएगा. अब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका जो है डायग्राम है एनसीईआरटी का, इसको एक बार समझ लेते हैं. तो समझ लीजिए यहां पर 3 prime to 5 prime यहां पर डायरेक्शन जा रही है, नीचे जा रही है 5 prime to 3 prime. सो 3 prime to 5 prime इज गोइंग टू एक्ट एज अ टेम्पलेट. व्हाई? क्योंकि ये 3 prime to 5 prime है, तो यहां पर 5 prime to 3 prime आपका आरएनए बनेगा, यहां पर आपका 5 prime to 3 prime आरएनए बनेगा, और आरएनए पॉलीमरेज जो है ठीक से काम कर पाएगा. तो आरएनए पॉलीमरेज के ठीक से काम करने के लिए क्या चाहिए हमें? हमें एक ओरिएंटेशन भी चाहिए. 5 prime to 3 prime अगर स्ट्रैंड होगा तो 3 prime to 5 prime जाना पड़ेगा पॉलीमरेज को, विच इज नॉट पॉसिबल. ओके, बिकॉज इट कैन नॉट वर्क इन दिस पोलैरिटी. सो बेसिकली क्या होगा, यहां पर आप अगर देखेंगे तो यहां पर क्या होगा आपका 5 prime to 3 prime ये जो है आपका स्ट्रैंड जाएगा और वहां पर कंटिन्यूअसली चलता रहेगा. एक बार आपने आरएनए पॉलीमरेज लगा दिया प्रमोटर सीक्वेंस पे, अगर एक बार पॉलीमरेज बैठ गया तो आपकी जो है ट्रांसक्रिप्शन कंप्लीट करवा देगा. ऑलराइट, सो स्टार्टिंग में जैसा हमने बात किया था देयर विल बी प्रमोटर. ओके, देयर इज अ प्रमोटर एट द स्टार्टिंग एज, आफ्टर दैट देयर आर स्ट्रक्चरल जीन्स. ओके, सो दिस वन इज द प्रमोटर, दिस बॉक्स लाइक स्ट्रक्चर, दिस इज द स्ट्रक्चरल जीन, फ्रॉम हियर टू हियर दीज आर द स्ट्रक्चरल जीन, एंड देयर इट इज द टर्मिनेटर वेयर द ट्रांसक्रिप्शन विल बी हॉल्टेड. सो प्रमोटर के ऊपर समझ लीजिए पॉलीमरेज आके बैठ गया. यहां पर अगर आपका पॉलीमरेज आके बैठ गया, द पॉलीमराइजेशन विल बी स्टार्टेड. द पॉलीमराइजेशन सिंपली मींस कि आपकी यहां पर ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट हो चुकी है, आपका एमआरएनए बनना स्टार्ट हो जाएगा. स्ट्रक्चरल जीन से कॉम्प्लीमेंट्री आपका आरएनए यहां पर बनेगा. एट दिस पर्टिकुलर प्लेस देयर इज टर्मिनेटर सीक्वेंस. टर्मिनेटर सिंपली मींस दैट द नेसेंट आरएनए विल फॉल ऑफ. जो आरएनए आपका बना है वो यहां पर फॉल हो जाएगा, वो जो है आपकी बॉडी में आ जाएगा, और यहां पर जो है टर्मिनेटर ये जो है ट्रांसक्रिप्शन को यहां पर हॉल्ट कर देगा, खत्म कर देगा. इन अपोजिट टू दैट, अगर हम यहां पर 3 prime to 5 prime अगर यहां पर हम ट्रांसक्रिप्शन कराने की कोशिश करें, इट इज नॉट पॉसिबल बिकॉज द आरएनए पॉलीमरेज इज नॉट गोइंग टू वर्क इन दैट डायरेक्शन. सो दैट्स व्हाई इट इज प्रेजेंट ओवर हियर. नाउ लेट्स टॉक अबाउट सम मोर इंपॉर्टेंट थिंग्स. यहां पर हमने बात करी थी नॉमेनक्लेचर की, तो एक बार नॉमेनक्लेचर हम लोग देख लेते हैं कि नॉमेनक्लेचर आखिर होगा कैसे. ओके, हम यहां पर बता रहे थे कि टेम्पलेट स्टैंड के रेस्पेक्ट में हम हर चीज लेंगे, सो उसका नॉमेनक्लेचर आखिर कैसे होगा. सो देयर इज प्रमोटर, प्रमोटर इज प्रेजेंट वेयर, प्रमोटर इज प्रेजेंट एट द 5 prime end ऑफ कोडिंग सीक्वेंस. कोडिंग स्टैंड के 5 prime end पर आपका प्रमोटर प्रेजेंट है. ये है आपका कोडिंग स्टैंड, नीचे वाला स्टैंड, नीचे वाले स्टैंड के 5 prime पर आपका प्रमोटर प्रेजेंट होगा. एंड वेयर इज टर्मिनेटर गोइंग टू प्रेजेंट, टर्मिनेटर सीक्वेंस इज प्रेजेंट एट द 3 prime end ऑफ द
कोडिंग स्टैंड के 5 प्राइम पर क्या प्रेजेंट होगा, प्रमोटर प्रेजेंट होगा, और कोडिंग स्टैंड के 3 प्राइम एंड पर आपका टर्मिनेटर प्रेजेंट होगा. ओके, बाकी सारी चीजें हम लोग पढ़ ही चुके हैं. दिस इज द ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट साइट. यहां पर द ट्रांसक्रिप्शन विल नॉट स्टार्ट हियर. व्हाई? बिकॉज दिस इज नॉट द स्ट्रक्चरल जीन. दिस इज जस्ट द प्रमोटर सीक्वेंस वेयर द पॉलीमरेज विल बाइंड. नाउ हियर द स्ट्रक्चरल जीन विल स्टार्ट हियर. सो हियर द ट्रांसक्रिप्शन विल अकर एंड दिस सेगमेंट विल बी कन्वर्टेड इनटू अ कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए विद द हेल्प ऑफ ट्रांसक्रिप्शन. यहां पर नहीं होगा पहले से. ओके, सो दिस इज द स्टार्ट साइट. दिस वन, नॉट दिस वन. ओके, और नॉट दिस वन बिकॉज दिस इज नॉट द स्ट्रक्चरल जीन. सिर्फ स्ट्रक्चरल जीन में ही स्टार्टिंग हो सकती है. ऑलराइट, सो 5 प्राइम पोजीशन पर आपका प्रेजेंट रहेगा प्रमोटर, किसके? कोडिंग स्टैंड के. और अगर आपको सिंपल तरीका याद करना है, बिल्कुल सिंपल तरीका याद करना है, तो ये याद कर लीजिए, 5 प्राइम एंड ऑफ स्टार्टिंग आरएनए. अब आरएनए कैसे स्टार्ट होगा? अगर टेम्पलेट 3 प्राइम है, 3 प्राइम टू 5 प्राइम है ये जो ब्लू कलर का टेम्पलेट, तो आपका एमआरएनए जो यहां पर स्टार्ट होगा वो कैसा होगा? 5 प्राइम टू 3 प्राइम होगा. मानते हो सारे? 5 प्राइम टू 3 प्राइम होगा. अगर 5 प्राइम टू 3 प्राइम होगा तो प्रमोटर की जरूरत कहां पड़ेगी, पॉलीमरेज की जरूरत कहां पड़ेगी? स्टार्टिंग में पड़ेगी या एंड में पड़ेगी? सबको पता है कि स्टार्टिंग में पड़ेगी. तो एमआरएनए के स्टार्टिंग पॉइंट पर यार प्रमोटर लगा दो. तो 5 प्राइम एंड पर अगर आपने एक बार प्रमोटर लगा दिया, काम खत्म. उसके बाद एंड में आप लोग टर्मिनेटर लगा दो. सिंपल सिक्वेंस तो है ये. उसके बाद कोडिंग टेम्पलेट आप लोग देखते रहोगे, कोई दिक्कत नहीं है. ओके, कोडिंग टेम्पलेट में कोई लोचा है ही नहीं. बात यह है कि कहां पर प्रमोटर आएगा, कहां पर टर्मिनेटर आएगा. जहां पर स्टार्टिंग होगी वहां पर प्रमोटर आएगा. स्टार्टिंग कहां से होती है? टेम्पलेट स्टैंड के 3 प्राइम एंड से, और एमआरएनए जो बन रहा है, जो आरएनए बन रहा है, उसके 5 प्राइम एंड से. तो आरएनए के 5 प्राइम एंड पर, या फिर जो आपका ये प्रमोटर, ये जो आपका ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट साइट है टेम्पलेट रीजन पे, वहां पर आप लगा दीजिए प्रमोटर, और जस्ट उसके अपोजिट एंड में टर्मिनेटर. ओके, सो दिस इज द बेसिक स्कीम कि किस तरीके से चीजें जो है प्रेजेंट होती है ट्रांसक्रिप्शन यूनिट में. ये एक ट्रांसक्रिप्शन यूनिट की बात हो रही है, क्योंकि यूनिट में हमने कितनी चीजें बता करी थी? 3 यूनिट्स. ओके, स्ट्रक्चरल जीन एक पार्ट होता है ट्रांसक्रिप्शन यूनिट का, देन टर्मिनेटर, देन प्रमोटर. तो हर चीज, इसको आप लोग बोलते हैं पहले प्रेजेंट होना. पहले प्रेजेंट होना मतलब अपस्ट्रीम ओरिएंटेशन. ओके, अपस्ट्रीम ओरिएंटेशन बोलते हैं इसको. सो कोई अगर बोले वेयर इज द प्रमोटर प्रेजेंट, अपस्ट्रीम. ओके, 5 प्राइम स्टैंड अपस्ट्रीम इन द कोडिंग सीक्वेंस. अपस्ट्रीम मतलब पहले, डाउनस्ट्रीम मतलब बाद में. तो टर्मिनेटर कहां प्रेजेंट है? डाउनस्ट्रीम प्रेजेंट है कोडिंग सीक्वेंस में. ओके, सो इस तरीके से आपको जो है अपनी जो ये नॉमेनक्लेचर है इसको बहुत अच्छे से समझना है कि स्ट्रक्चरल जीन, प्रमोटर जीन, टेम्पलेट आपका, या फिर कोडिंग सीक्वेंस किसे कहते हैं. नाउ ट्रांसक्रिप्शन यूनिट एंड द जीन. व्हाट इज जीन बेसिकली? जीन इज द फंक्शनल यूनिट ऑफ इनहेरिटेंस. मेंडल साहब ने कहा था फैक्टर्स, और हम कह रहे हैं जीन. इनहेरिटेंस के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज है ये. इट इज द फंक्शनल यूनिट ऑफ इनहेरिटेंस बिकॉज इट विल टेक द एक्सप्रेशन फ्रॉम वन ऑर्गेनिज्म टू द अदर. जीन इज व्हाट? जीन इज द कोडिंग सेगमेंट ऑफ डीएनए. आप ये कह सकते हैं कोडिंग सेगमेंट ऑफ डीएनए मतलब वो जाकर एक फंक्शनल आरएनए बनाएगा, और वो फंक्शनल आरएनए आगे चलकर एक फंक्शनल पॉलीपेप्टाइड या प्रोटीन बनाएगा. अब वो प्रोटीन जो है, वो एक्सप्रेशन जो है, दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट. तो जीन जो है एक फंक्शनल यूनिट है इनहेरिटेंस की. ओके, फंक्शनल यूनिट क्योंकि आगे चल के एक्सप्रेस करेगी, आगे चल के प्रोटीन बनाएगी, तो एक फंक्शन में भी काम आएगा. नाउ इट इज डिफिकल्ट टू डिफाइन जीन इन टर्म्स ऑफ डीएनए सीक्वेंस. अब कोई मुझसे पूछे यार जीन कितना लंबा होता है, तो मैं उसे क्या बोलूं? 5 बेस पेयर, या मैं उसे बोलूं 50 बेस पेयर, या मैं उसे बोलूं 500 बेस पेयर, या मैं उसे बोलूं 5000 बेस पेयर, या फिर 500000 बेस पेयर. सारी स्टेटमेंट्स अपने आप में बिल्कुल ठीक है, क्योंकि डीएनए का जो जीन है बेसिकली उसका कोई प्रॉपर साइज नहीं है, उसका कोई डिफाइंड साइज नहीं है. जीन कितना भी बड़ा हो सकता है, जीन कितना भी छोटा हो सकता है. इट टोटली डिपेंड्स अपॉन द प्रोटीन इट इज कोडिंग. दुनिया का सबसे बड़ा प्रोटीन है टाइटिन. दुनिया का सबसे बड़ा प्रोटीन है टाइटिन. अगर कोई आरएनए टाइटिन को कोड कर रहा है तो वो भी यार उतना ही लंबा होगा. समझ लीजिए टाइटिन में 100,000 अमीनो एसिड्स है, तो 100,000 अमीनो एसिड्स के लिए 300,000 नाइट्रोजनस बेसिस भी तो आपको चाहिए, राइट? एक अमीनो एसिड के लिए ट्रिपलेट कोडॉन होता है, तो एक अमीनो एसिड को कोड करने के लिए आपको 3 जो है नाइट्रोजनस बेसिस का सीक्वेंस चाहिए. तो कहने का ये मतलब है कि टाइटिन अगर आप देखेंगे तो उसमें तो 3 गुना ज्यादा और चीजें होंगी.
okay? So that is the most important part. So हम जो है DNA sequence के basis पर define नहीं कर सकते कि कितना लंबा एक gene होगा. DNA sequence coding for tRNA and rRNA are also genes. जो transfer RNA और ribosomal RNA के लिए कोड करते हैं वो DNA sequence भी क्या होते हैं, जीन ही कहलाते हैं. जाहिर सी बात है, this is the functional expression. RRNA is working as a catalytic molecule. 23S RRNA जो होता है मेरे दोस्त, 23S RRNA जो होता है, that is basically working as ribozyme. Ribozyme मतलब आपका RNA as a catalytic molecule. It is also a structural molecule. tRNA is an adapter molecule. ये अपना expression दे तो रहे हैं, ये अपना काम कर रहे हैं. That's why these are the expressions or functional things. और ये functional चीज इसीलिए है क्योंकि यहाँ पर gene जो है properly express हुआ है, okay? And that's why इन्हें भी जीन माना जाएगा. Then cistron is a very important term. Cistron is the segment of DNA coding for a polypeptide. Polypeptide simply means protein. दोनों की दोनों थोड़ी बहुत अलग चीज़ हैं, लेकिन यहाँ पर आपको distinction में नहीं घुसना. अगर आपको थोड़ा सा आइडिया चाहिए मैं बता देता हूँ. Polypeptide जो है अलग अलग peptide chain की combination होती है और proteins भी. लेकिन in Leninger's Principles of Biochemistry, which is a very advanced book, उसमें साफ साफ बताया हुआ है कि अगर आपके प्रोटीन का जो मास है वो 10,000 से नीचे है तो आप उसे पॉलीपेप्टाइड बोल सकते हैं. अगर उसका मास 10,000 से ऊपर है तो आप उसे प्रोटीन कंसिडर करेंगे. दोनों की कॉम्पोजिशन एग्जैक्टली सेम है, इसमें कोई दोराय नहीं है. सो पॉलीपेप्टाइड यानी कि एक प्रोटीन जो बनाएगा डीएनए आगे चल के, उसे हम सिस्ट्रॉन बोलेंगे, ओके? जीन जो है फंक्शनल एमआरएनए बनाता है और उसके बाद प्रोटीन बना सकता है. सिस्ट्रॉन विल श्योरली मेक अ प्रोटीन. सो इट इज द सेगमेंट ऑफ डीएनए जो कि आगे चल के एक पॉलीपेप्टाइड बनाएगा. सो यू नो द स्ट्रक्चरल जीन जो हमने यहाँ पर बात की थी, स्ट्रक्चरल जीन कैन बी मोनोसिस्ट्रॉनिक और पॉलीसिस्ट्रॉनिक. मोनोसिस्ट्रॉनिक और पॉलीसिस्ट्रॉनिक. पॉलीस यू नो प्रोकैरियोट्स में पॉलीसिस्ट्रॉनिक जीन्स प्रेजेंट होते हैं. पॉलीसिस्ट्रॉन मींस मेनी डीएनए सेगमेंट्स, मेनी जीन्स, मेनी कोडिंग सेगमेंट्स आर अटैच टूगेदर. यानी कि ये एक आपका समझ लीजिए डीएनए सेगमेंट है, ये आपका डीएनए सेगमेंट है और ये, ओके? ये जो सारे सिस्ट्रॉन्स हैं ये आपस में अटैच हैं. दीज सिस्ट्रॉन्स आर अटैच टू ईच अदर एंड देयर इज अ सिंगल स्विच. सिंगल स्विच यानी सिंगल प्रमोटर होगा, सिंगल ऑपरेटर होगा. जैसे ही मैंने ये स्विच दबाया, सारे के सारे जो सिस्ट्रॉन्स हैं काम करने लगे. पॉलीसिस्ट्रॉनिक, मोर देन वन सिस्ट्रॉन टुगेदर बिकॉज देर आर नो इंटरप्शन. यहाँ पे बीच में कोई इंटरप्शन नहीं है, ये जो है डायरेक्ट चलते जा रहे हैं, जुड़े हुए हैं आपस में. सो इट इज पॉलीसिस्ट्रॉनिक. एक से ज्यादा सिस्ट्रॉन्स साथ में अटैच है एंड दे आर मोस्टली रेगुलेटेड बाय सिंगल प्रमोटर ऑपरेटर. ऑपरॉन के बारे में आप पढ़ेंगे. ऑपरॉन में जैसे तीन अगर जीन है तो आपने एक स्विच दबाया, तीनों चीजें साथ के साथ बन जाएंगी, तीनों चीजें ट्रांसक्राइब हो जाएंगी, तीनों चीजें ट्रांसलेट हो जाएंगी, ओके? बट ओके, सो दिस इज इन प्रोकैरियोट्स. बट इन केस ऑफ यूकैरियोट्स देयर इज मोनोसिस्ट्रॉनिक ऑर्गेनाइजेशन. मोनो मीन्स यहां पर अगर एक जीन प्रेजेंट है, यहां पर आपका डीएनए सीक्वेंस है, यहां पर है, तो इनके बीच में क्या होगा, इनके बीच में सम नॉन कोडिंग सीक्वेंस विल बी प्रेजेंट. लेट्स से दिस ब्लू वंस आर द नॉन कोडिंग सीक्वेंसेस. एंड व्हाट आर नॉन कोडिंग सीक्वेंसेस, दे आर कॉल्ड एज इंट्रॉन्स. और जो आपके कोडिंग सीक्वेंसेस होंगे उन्हें हम बोलेंगे एक्सॉन्स, ओके? इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे. सो यहां पर हम पढ़ चुके हैं कि यहां पर जो है स्प्लिट जीन ऑर्गेनाइजेशन प्रेजेंट रहेगी. स्प्लिट जीन मतलब जीन्स आर नॉट रेगुलर. इन केस ऑफ प्रोकैरियोट्स दे आर वेरी रेगुलर, बट इन केस ऑफ यूकैरियोट्स दे आर नॉट रेगुलर. दे आर इंटरप्टेड बाय सम ब्लू सीक्वेंसेस, ओके? दे आर इंटरप्टेड बाय इंट्रॉन्स. सो यहां पर जो है चीजें आपस में स्प्लिट हुई पड़ी है, इकट्ठी नहीं है. सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग, द इंट्रॉन्स विल इंटरप्ट द सीक्वेंस. ये जो चीजें अंदर आई हैं इनका नाम है इंट्रॉन्स, और ये जो है एक्सॉन के पूरे कोडिंग सीक्वेंस को डिसरप्ट कर देंगी, ओके? ये पूरे कोडिंग सीक्वेंस को डिसरप्ट कर देंगी. सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू रिमूव द इंट्रॉन्स. सो जो हमने बात की थी प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट की, जिसे हम बोलते हैं एचएनआरएनए, ओके? कॉमन लैंग्वेज में अभी उतना ज्यादा डिस्टिंक्शन में नहीं घुसेंगे. आपकी जो डीएनए है वहां से आपका एचएनआरएनए बन गया. एचएनआरएनए के बाद बनता है आपका एमआरएनए. सो एचएनआरएनए में क्या होता है, प्रोसेसिंग करनी पड़ती है. प्रोसेसिंग में क्या है, आपको इंट्रॉन्स को रिमूव करना है, क्योंकि आपको एक फंक्शनल पॉलीपेप्टाइड के लिए सिर्फ वही चीजें चाहिए जो कि कोडिंग है, जो चीजें हेल्प कर रही हैं आपके एक्सप्रेशन में. बट यहां पर प्रोटीनेशियस एक्सप्रेशन में क्या है, इंट्रॉन्स हेल्प नहीं करते, क्योंकि दीज आर नॉन कोडिंग सीक्वेंसेस, दे डू नॉट हैव अ ग्रेट रोल इन एक्सप्रेशन. तो ये चीजें क्या करेंगे, ये चीजें अपन लोग रिमूव कर देंगे.
और वो जो रिमूवल प्रोसेस है दैट इज कॉल्ड एज स्प्लाइसिंग. सो स्प्लाइसिंग के दौरान जो है आपके अनवांटेड इंट्रॉन सीक्वेंसेस आर रिमूव्ड सो दैट ओनली प्रॉपर एक्सप्रेशन कैन गेट डाउन. सो रेगुलेटरी सीक्वेंस जो है वो किसी भी चीज के लिए कोड नहीं करता. ओके वो किसी भी चीज के लिए कोड नहीं करता, लेकिन वो इनहेरिटेंस को बहुत अच्छे तरीके से जो है कैरी करता है और बहुत अच्छे तरीके से इन्फ्लुएंस करता है. सो रेगुलेटरी सीक्वेंसेस जो है काफी ज्यादा इन्फ्लुएंस करते हैं कैरेक्टर्स को, एंड दैट्स व्हाई समटाइम्स दे आर कॉल्ड एज रेगुलेटरी जीन्स. बट जैसा हमने पढ़ा कि जीन क्या होता है, जीन यूज टू कोड फॉर अ फंक्शनल पॉलीपेप्टाइड और अ फंक्शनल mRNA. Here the regulatory sequence is not coding for anything functional, लेकिन उसका इतना ज़्यादा important role है characters में, characters जो है आपकी उनकी inheritance में, कि इन्हें हम काफ़ी बार gene बोल देते हैं, but they are exactly not the gene because they are not coding for anything else. All right? So types of RNA and the transcription process. तीन तरीके के आपके RNA होते हैं, हम काफ़ी बार discuss कर चुके हैं. There is tRNA which used to work as adapter molecule and which used to read the genetic code. In case of genetic codons, हम लोग बात करने वाले हैं कि tRNA कैसे जो है as an adapter molecule behave करता है. Then उसके बाद there is mRNA molecule which used to provide a template. mRNA जब template provide करेगा तो ही आपका protein जो है sequence बनेगा, क्योंकि mRNA पर जो triplet codons लगे होंगे वो codons जो है एक एक amino acid के लिए code करेंगे और वही आगे चलकर प्रोटीन और पॉलीपेप्टाइड जो है बनाएंगे. ऑलराइट एंड द आरआरएनए इज हैविंग स्ट्रक्चरल रोल बिकॉज इट इज प्रेजेंट इन राइबोसोम्स. सो स्ट्रक्चरल रोल इसका होता है, यहाँ पर कैटालिटिक रोल भी होता है. एज आई टोल्ड यू राइबोसाइन जो रहता है दैट इज बेसिकली आरआरएनए व्हिच इज नथिंग बट 23S आरआरएनए मॉलिक्यूल. इसमें कोई दो राय नहीं है कि इस तरीके के जो मॉलिक्यूल्स है वो कैटालिटिक प्रॉपर्टी शो करते हैं. देन सिंगल डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज हैव, ओके दिस इज हैव टू कैटालाइज ऑल टाइप ऑफ आरएनए फॉर्मेशन इन प्रोकैरियोट्स. सो इन प्रोकैरियोट्स देयर इज नो मच डिस्टिंक्शन, इतनी ज्यादा जो है वहां पर कंपार्टमेंटलाइजेशन नहीं है. तो सिंगल आरएनए पॉलीमरेज यूज टू वर्क एंड यूज टू ट्रांसक्राइब ऑल द इंपॉर्टेंट थिंग. तो वहां पर एक आरएनए पॉलीमरेज प्रेजेंट रहता है. द पॉलीमरेज यूज टू बाइंड टू द प्रमोटर सीक्वेंस टू इनिशिएट ट्रांसक्रिप्शन. अब यहां पर आपने देखा होगा, यहाँ पर ये जो था आपके प्रमोटर पर आरएनए पॉलीमरेज यहाँ पर बाइंड कर चुका था, देन वो पूरी चीज को ट्रांसक्राइब करेगा, देन टर्मिनेट होगा. ऑलराइट सो यहाँ पर हमने क्या देखा था कि प्रमोटर पर बाइंड हो चुका है और ट्रांसक्रिप्शन यहाँ पर इनिशिएट हो चुकी है. एंड व्हाट इट यूज एनटीपीज, न्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट, नॉट डीएनटीपीज. व्हाई नॉट डीएनटीपीज, यहाँ पर आरएनए बनाना है, डीऑक्सीराइबो शुगर नहीं आएगी, राइबो शुगर आएगी. सो डीऑक्सी नहीं यूज करेंगे हम यहाँ पर वर्ड, हम यहाँ पर एनटीपी बोलेंगे, दैट इज द न्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट. ये जो न्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट है आते जाएंगे, जुड़ते जाएंगे. इफ दिस इज द डीएनए टेम्पलेट, दिस इज द एमआरएनए, यहाँ पर एनटीपीज आते जाएंगे एक के बाद एक जुड़ते जाएंगे और इस पूरे सेगमेंट को बना लेंगे. ऑलराइट सो इट यूज टू पॉलीमराइज इट इन टेम्पलेट डिपेंडेंट मैनर. जाहिर सी बात है जब टेम्पलेट होगा तो उसी के रेस्पेक्ट में उसी के कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयर्स यहाँ पर आने लगेंगे, नाइट्रोजनस बेसिस यहाँ पर आने लगेंगे, तो ये टेम्पलेट डिपेंडेंट मैनर में काम कर रहा है. अगर टेम्पलेट नहीं है तो एमआरएनए खुद से नहीं बन पाएगा. खुद से बन सकता है इन लेबोरेटरी, देर आर सम प्रोसेसेस लेबोरेटरी में बन सकता है, आप खुद से सिंथेसाइज कर लेंगे. ओके काफी इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट ने किया भी था जो कि हम बात करेंगे जेनेटिक कोर्स में, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं हो सकता. यहाँ पर आपको टेम्पलेट में अगर आपको ए दिया हुआ है तो ही नीचे यू आएगा, सी दिया हुआ है तो ही नीचे जी आएगा, अदरवाइज नहीं आएगा. ओके सो टेम्पलेट डिपेंडेंट मैनर में ये काम करता है. नेसेंट आरएनए एंड पॉलीमरेज फॉल ऑफ एट टर्मिनेटर रीजन. अब जो सबसे एंड में टर्मिनेटर रीजन था वहां पर हमने क्या बताया था कि वहां पर जाकर ट्रांसक्रिप्शन टर्मिनेट हो जाएगी. तो जितना बड़ा एमआरएनए बना है स्ट्रक्चरल जीन के कॉम्प्लीमेंट्री वो यहाँ पर जो है नेसेंट आरएनए फॉल हो जाएगा और आपका पॉलीमरेज प्रोटीन भी फॉल हो जाएगा, क्योंकि अब इन दोनों का जो काम है वो अलग है. ओके सो पॉलीमरेज एंड नेसेंट आरएनए, नेसेंट आरएनए मींस न्यू आरएनए व्हिच इज फॉर्मड विल फॉल ऑफ. देन आरएनए पॉलीमरेज कैटालाइजेस द इलोंगेशन ऑफ प्रोसेस ओनली एंड रेस्ट ऑफ द स्टेप्स वर कैटालाइज्ड बाय ट्रांजिएंटली एसोसिएटेड इनिशिएशन एंड रो फैक्टर. यानी कि आपका जो आरएनए पॉलीमरेज है जो हमने यहां पर लगाया ये बेसिकली तीनों स्टेप्स को कैटालाइज नहीं करता.
हमें ऐसा लगता है कि इट इज गोइंग टू इनिशिएट, इट इज गोइंग टू पॉलीमराइज, इट इज गोइंग टू टर्मिनेट. दिस इज टोटली रॉन्ग. इट कैन नॉट डू ऑल द वर्क्स टुगेदर. ये अकेला कुछ नहीं करता. इस एंजाइम का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन यहाँ पर कुछ इनिशिएशन फैक्टर्स आते हैं. इनिशिएशन फैक्टर सच एज सिग्मा फैक्टर एंड यू नो टर्मिनेशन फैक्टर सच एज रो फैक्टर. सो जब सिग्मा फैक्टर बाइंड करेगा एंजाइम से यानी आरएनए पॉलीमरेज से, तो उसकी स्पेसिफिसिटी चेंज हो जाएगी. उसकी स्पेसिफिसिटी अगर चेंज हो गई तो वो प्रोसेस को इनिशिएट कर देगा. एक बार प्रोसेस इनिशिएट हो गया तो आरएनए पॉलीमरेज पॉलीमराइज तो करेगा ही एनटीपीस की मदद से. जैसे ही टर्मिनेटर सीक्वेंस पे जाएगा, उसे लगेगा यार अब इनिशिएशन से काम नहीं चलेगा, अब तो टर्मिनेट भी करना पड़ेगा. और टर्मिनेट करने के लिए एक और फैक्टर आके एंजाइम की स्पेसिफिसिटी को दोबारा चेंज कर देगा, उसे हम बोलते हैं टर्मिनेशन फैक्टर या रो फैक्टर. तो सबसे पहले जो इनिशिएशन होगी वो आपका सिग्मा फैक्टर कर देगा, देन आपका रो फैक्टर टर्मिनेट कर देगा. जब ये चीजें बाइंड करती हैं तो एंजाइम की कन्फर्मेशन चेंज हो जाती है, उसकी स्पेसिफिसिटी चेंज हो जाती है और उसकी फंक्शनैलिटी भी ऑब्वियसली चेंज हो जाती है. तो हमें ऐसा लगता है कि एक एंजाइम सब कुछ कर रहा है, नहीं, उसकी मदद कर रहे हैं इनिशिएशन और टर्मिनेशन फैक्टर. वो एंजाइम सिर्फ और सिर्फ पॉलीमराइजेशन अकेला कर सकता है, लेकिन उसे अपने दोस्तों की जरूरत पड़ेगी इनिशिएशन और टर्मिनेशन के दौरान. सो इन बैक्टीरिया देयर इज नो कंपार्टमेंटलाइजेशन. कोई भी मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनली वहां पर नहीं है. ऐसा हम नहीं बोल सकते कि ये चीज माइटोकॉन्ड्रिया में होगी, ये चीज क्लोरोप्लास्ट में होगी. है ही नहीं उस भाई के पास. उस पे सिर्फ और सिर्फ राइबोसोम्स है, एक दो नॉर्मल चीजें हैं उसके पास अपना काम चलाने के लिए. धंधा कर रहा है, नॉर्मल सादा पानी पी रहा है, तो उसके पास कुछ खास है नहीं मेरे दोस्त. सो नो कंपार्टमेंटलाइजेशन, नॉट रिक्वायर प्रोसेसिंग. यहाँ पर हमने देखा था कि जीन्स जो थे उसके पॉलीसिस्ट्रॉनिक आपस में पूरे तरीके से अटैच थे. देर आर नो इंटरप्शंस, देर आर नो इंट्रॉन्स. जब भाई में इंट्रॉन्स ही नहीं है तो प्रोसेसिंग क्यों करेंगे हम लोग. जैसा है वैसा का वैसा ट्रांसलेट हो जाएगा. सो देर इज नो प्रोसेसिंग. सो समटाइम्स ट्रांसलेशन स्टार्ट बिफोर द ट्रांसक्रिप्शन इज कम्प्लीटेड. समझ लीजिए यहाँ पर जो है आपका डीएनए है, डीएनए से आपका एमआरएनए बनने ही वाला था कि यहाँ तक जो है यहाँ तक ही बना है. तो यहाँ पर क्या है, सारी की सारी चीजें जो है साइटोसॉल में ही हो रही है. डीएनए का आरएनए बनता जा रहा है, आरएनए का प्रोटीन बनता जा रहा है. नो कंपार्टमेंटलाइजेशन. सो यहाँ पे क्या होगा, इसके साथ साथ जो है इसका प्रोटीन भी बनता जाएगा. इसके साथ साथ इसका प्रोटीन यहाँ यहाँ से बनना स्टार्ट हो गया. तो यहां पर ट्रांसक्रिप्शन पूरी खत्म भी नहीं हुई, यहां पर प्रोटीन सिंथेसिस स्टार्ट हो गई, क्योंकि कंपार्टमेंट बिल्कुल सेम है. ओके, क्योंकि कंपार्टमेंट इज वेरी सेम. तो यहां पर जो है साथ के साथ चीजें जो है स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि पहली बात तो इंट्रॉन्स नहीं है. अगर समझ लीजिए ये यूकैरियोटिक सेल की अगर हम बात कर रहे होते, यहां पर अगर इंट्रॉन्स होते तो अगर ट्रांसलेशन स्टार्ट हो भी जाती, यहां पर आके इंटरप्ट हो जाती, क्योंकि इंट्रॉन्स को तो कोड नहीं करेंगे हम लोग, और इंट्रॉन्स कोड हो जाते तो वैसे प्रोटीन में गड़बड़ हो जाती. सो जाहिर सी बात है प्रोसेसिंग यहां पर हमें करनी पड़ती, लेकिन इन प्रोकैरियोट्स कोई प्रोसेसिंग का झंझट नहीं है. ट्रांसक्रिप्शन चलती जा रही है, ट्रांसलेशन पीछे पीछे आ रही है गाड़ी लेकर. सो यहां पर क्या है, सारी चीजें अपने आप नॉर्मल वे में चलती रहती हैं, राइट. सो लेट्स टॉक अबाउट सम इंपॉर्टेंट डायग्राम्स नाउ. कुछ इंपॉर्टेंट डायग्राम्स की हेल्प से हम समझ लेते हैं पूरे के पूरे मैकेनिज्म को. सो दिस इज द ट्रांसक्रिप्शन इन केस ऑफ प्रोकैरियोट्स. प्रोकैरियोट्स के ट्रांसक्रिप्शन को एक बार समझ लेते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से, कंसेप्चुअली हर चीज को दिमाग में बैठा लेते हैं. एनसीईआरटी का डायग्राम है, बहुत ही अच्छे तरीके से इसमें सब कुछ दिया हुआ है, बस आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है. इनिशिएशन, इलोंगेशन और टर्मिनेशन, देर आर थ्री डिफरेंट स्टेजेस. इनिशिएशन कहाँ होगा, जब आप जब प्रमोटर बाइंड करेगा, तब प्रमोटर पर जब आपका ये पॉलीमरेज बाइंड करेगा तब आपकी इनिशिएशन हो जाएगी. क्या इनिशिएशन खुद हो जाएगी पॉलीमरेज की हेल्प से, नहीं, वी रिक्वायर अ फैक्टर कॉल्ड एज इनिशिएशन फैक्टर. ऑल राइट, इलोंगेशन विल बी डन बाय पॉलीमरेज एंजाइम, पॉलीमरेज अकेला इलोंगेशन कर लेगा. टर्मिनेशन में दोबारा फिर हमें एक फैक्टर चाहिए, दैट इज कॉल्ड एज द टर्मिनेशन फैक्टर. इसमें भी कोई डाउट नहीं होना चाहिए. तो यहाँ पर क्या है, आपकी डीएनए हेलिक्स बनी हुई है, ये आपका डीएनए है, ये आपका प्रमोटर है. ओके, प्रमोटर सिक्वेंस है यहाँ पर. तो ये दिस इज योर आरएनए पॉलीमरेज विच इज बाउंडेड एट प्रमोटर राइट नाउ. आरएनए पॉलीमरेज आके बैठ चुका है प्रमोटर पर और इनिशिएशन फैक्टर भी लग चुका है. सो नाउ इट इज स्पेसिफाइड टू इनिशिएट. इनिशिएशन फैक्टर लग गया मतलब आरएनए को पॉलीमरेज को अब ये पता है कि अब इनिशिएट करना है. अगर वो अकेला होता तो पॉलीमराइज करता, लेकिन बिना इनिशिएशन तो पॉलीमराइजेशन भी नहीं कर सकता. सो इनिशिएशन फैक्टर की जरूरत थी, सिग्मा फैक्टर यहां पर आया और पॉलीमराइजेशन यहां पर अब स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि इनिशिएशन हो चुकी है.
पॉलीमराइजेशन में स्ट्रैंड्स जो है धीरे धीरे अनवाइंड होते रहते हैं, स्ट्रैंड्स जो है धीरे धीरे खुलते रहते हैं, और उसके बाद यहाँ पर जो है आपका प्रमोटर आगे बढ़ता रहता है. द इनिशिएशन फैक्टर इज नाउ रिलीज्ड. व्हाई इट इज रिलीज्ड? बिकॉज यू डू नॉट रिक्वायर इनिशिएशन फैक्टर एट द टाइम ऑफ इलोंगेशन. वहां पर आपको सिर्फ और सिर्फ क्या चाहिए? आपको सिर्फ और सिर्फ आरएनए पॉलीमरेज चाहिए, जो कि यहाँ पर है. अब आप ये देखिए, ये अगर आपका टेम्पलेट स्टैंड है, ये आपका अगर टेम्पलेट स्टैंड है, तो इसका कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए यहाँ पर बनता जा रहा है. साथ साथ जितना आरएनए यहाँ पर बन चुका है, इतने स्ट्रक्चरल स्ट्रक्चरल जीन का आरएनए बन चुका है, दैट इज हैंगिंग हियर. एंड आफ्टर दैट जो कॉम्प्लीमेंट्री स्टैंड अभी बन रहे हैं पॉलीमरेज की हेल्प से, वो अभी भी अटैच है. ओके, सो यहाँ पर बाकी स्टैंड लटक रहा है और आगे वाला जो है अपना काम कर रहा है. जैसे ही ये वाला स्टैंड पॉलीमराइज हो जाएगा, ये वाला भी नीचे लटक जाएगा, पॉलीमरेज के साथ साथ बचा हुआ स्टैंड आगे कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग कर लेगा. सो नाउ आफ्टर द इलोंगेशन यहाँ पर क्या होगा? टर्मिनेटर रीजन आ गया आपका, टर्मिनेटर रीजन आ गया. टर्मिनेटर रीजन पे टर्मिनेशन के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? हमें लगाना पड़ेगा टर्मिनेशन फैक्टर, दैट इज द रो फैक्टर. तो आपका रो फैक्टर जब आएगा, तो रो फैक्टर पे ना डीएनए को ये पता लग गया यार अब खत्म हो चुका है काम, पॉलीमरेज को नीचे जाना है अब, और पॉलीमरेज और ये जो है आपका नेसेंट आरएनए ये डिसोशिएट हो जाएंगे. सो नेसेंट आरएनए विल फॉल ऑफ एंड योर रो फैक्टर एंड पॉलीमरेज विल आल्सो फॉल ऑफ. सो तीन तरीके की आपकी चीजें यहां पर होती है. इनिशिएशन जो कि इनिशिएशन फैक्टर की मदद से होगा, यानी कि सिग्मा फैक्टर की मदद से, इलोंगेशन जो कि आरएनए पॉलीमरेज की हेल्प से होगा, और टर्मिनेशन जो कि आपका होगा किसकी हेल्प से? टर्मिनेशन फैक्टर यानी रो फैक्टर की हेल्प से. सो दिस इज द बेसिक्स ऑफ ट्रांसक्रिप्शन. अब बात करते हैं थोड़ी एडवांस चीजों के बारे में. समझ लीजिए यूकैरियोट है, यूकैरियोट है तो प्रोसेसिंग करनी पड़ेगी. अब प्रोसेसिंग कैसे करोगे? ओके, प्रोसेसिंग कैसे करोगे उस चीज के बारे में हम यहाँ पे पढ़ते हैं. सो दिस इज कैपिंग. आई होप दिस इज एलिमिनेटेड. यह जो है कैपिंग लिखा हुआ है, सो हम कैपिंग की यहाँ पर बात करने वाले हैं. ओके, डन. सो दिस इज द डीएनए अगेन. यहां पर ये जो आपका टेम्पलेट है, यहां पर आपका पॉलीमरेज लगा हुआ है काम करने के लिए. पॉलीमरेज यहां पर लगा हुआ है. तो पॉलीमरेज भी यहां पर काफी टाइप के होते हैं. इन केस ऑफ यूकैरियोट्स अलग अलग पॉलीमरेज होते हैं. यहां पर जो है आपका एमआरएनए बन चुका है. यहां पर आप एक चीज देख रहे होंगे दैट देयर आर येलो सीक्वेंसेस, देयर आर ऑरेंज सीक्वेंसेस. येलो ऑरेंज इस तरीके के आपके सीक्वेंसेस प्रेजेंट है. द येलो सीक्वेंसेस आर एक्सॉन्स व्हिच आर द कोडिंग सीक्वेंसेस, जो कि जरूरी है, जो कि हमें चाहिए. बट द ऑरेंज सीक्वेंसेस आर इंट्रॉन्स. इंट्रॉन्स आर व्हाट? नॉन कोडिंग सीक्वेंसेस, जो कि हमें नहीं चाहिए. सो व्हाट वी हैव टू डू ओवर हियर, द इनिशिएशन, इलोंगेशन एंड टर्मिनेशन, यू नो थिंग्स आर क्वाइट कॉमन. यहाँ पे सारी चीजें कॉमन है, लेकिन यहाँ पर प्रोसेसिंग अलग है. प्रोसेसिंग में क्या होगा? आपकी एक कैप लगेगी, एक कैप लगेगी आपकी 5' एंड पर. जो एमआरएनए आपका बना है उसका 5' एंड पहले बाहर आता है. जैसे कि आप यहाँ पर देखेंगे, दिस इज द 5' एंड, दिस इज द 3' एंड. बिकॉज 5' to 3' हो रही है पॉलीमराइजेशन आरएनए पॉलीमरेज की मदद से. सो 5' एंड पहले बाहर चला जाएगा, दैट्स ऑब्वियस, और 3' एंड जो है एंड में आएगा. सो यहाँ पर 5' जो एंड है, इसको सबसे पहले हम टोपी पहना देंगे, हम कैप पहना देंगे, और कैप का नाम है 5-methyl guanosine triphosphate, यानी कि मिथाइल ग्वाइनोसिन ट्राइफॉस्फेट, MGPPP. ये इस नाम की आपने इसे कैप पहना दी. दिस प्रोसेस इज कॉल्ड एज कैपिंग. कैपिंग में क्या किया आपने? 5' पोजिशन पर कैप लगा दी. जब ये अटैच है, जैसे ही 3' एंड यहाँ पर रिलीज हुआ, जैसे ही 3' एंड रिलीज हुआ, उस टाइम पे यहाँ पर कैप ऑलरेडी प्रेजेंट थी. तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने पॉली एडेनाइलेशन करवा दी और साथ ही साथ आरएनए स्प्लाइसिंग स्टार्ट कर दी. सो यहाँ पर कैप जो थी दैट इज ऑलरेडी प्रेजेंट, देयर इज पॉली एडेनाइलेशन. पॉली एडेनाइलेशन मतलब ए ए ए ए करके रेसिड्यूज होंगे आपके, ए ए ए ए ए एंड सो ऑन. इस तरीके से आपके 200-300 रेसिड्यूज जो है यहाँ पर आपके एडिनाइलेट मॉलिक्यूल के आ जाएंगे, और इस तरीके से आपकी ये वाली जो ग्रीन है, ये वाली टेल बन जाएगी एट 3' एंड. सो एट 5' एंड व्हाट इज हैपनिंग? 5' एंड पर आपका बन जाएगा मिथाइल ग्वाइनोसिन ट्राइफॉस्फेट कैप, और लेकिन 3' एंड पर आपका क्या होगा? पॉली एडिनाइलेशन हो जाएगी. यहाँ पर देर आर सम इम्पॉर्टेंट प्रोटीन्स जो कि स्प्लाइसिंग में हेल्प करते हैं. तो ये क्या करेंगे, ये जो प्रोटीन्स हैं, कुछ प्रोटीन्स हैं, ये तो आपका इंट्रॉन रीजन है जो यहाँ पर शो किया गया है ऑरेंज में, ये आपका इंट्रॉन रीजन है. प्रोटीन्स यहाँ पर दिखाए नहीं हुए,
यहाँ पर क्या करते हैं, कुछ प्रोटीन्स आते हैं और इस इंट्रॉन को फोल्ड कर देते हैं, राउंड कर देते हैं। जैसे कि ये आपका ऑरेंज है, तो ये ऑरेंज को इन्होंने ऐसे कर दिया, सेम चीज यहाँ पर बनी हुई है। ये जो ऑरेंज है छोटा सा पार्ट यहाँ पे बचा है, बड़ा पार्ट जो है इस तरीके से गोल घूम गया। सो द थिंग इज बेसिकली ये आपका स्ट्रैंड था, समझ लीजिए ये आपका स्ट्रैंड था, ये इस तरीके से कॉइल हो गया। सो सिर्फ यहाँ पर और यहाँ पर कुछ इंट्रॉन का पार्ट बचा हुआ है, बाकी ये वाला जो पार्ट है पूरा का पूरा एक्सॉन है। सो स्प्लाइसिंग में क्या होगा, अब इतना जो स्ट्रैंड है ये आप क्या करेंगे, क्लीव कर देंगे। देयर आर स्पेसिफिक एंजाइम्स फॉर इंट्रॉन्स फॉर द रिमूवल, जो कि इंट्रॉन्स को रिमूव कर देंगे विद द हेल्प ऑफ स्प्लाइसिंग। आपके पास क्या बचेगा, आपके पास सिर्फ आपका कोडिंग सेगमेंट बचेगा, दैट इज एक्सॉन। सिर्फ कोडिंग सेगमेंट बचा है, 3' एंड पर आपका जो एडेनाइलेशन हुआ था वो रिमूव हो जाएगा, देन योर कैप विल बी रिमेन। सो आपका क्या है, एंड में बचेगा mRNA। देयर आर सेवरल प्रोसेसेस जो कि एनसीईआरटी में नहीं दिए हुए हैं, एंड में आपका सिर्फ नेसेंट mRNA ही बचेगा। ओके, सो इनिशियली इट इज फॉर्मड एज अ प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट, hnRNA भी आप इसे बोलते हैं, जो प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट है इनिशियली ये बनेगा। उसके बाद इसकी प्रोसेसिंग होनी स्टार्ट हो जाएगी, प्रोसेसिंग स्टार्ट होने के बाद इसे हम पूरे तरीके से बना हुआ मैच्योर्ड एंड प्रोसेस्ड mRNA बोलेंगे। ओके, सो इस तरीके से होता है। सो इन यूकैरियोट्स टू एडिशनल कॉम्प्लेक्सिटीज आर देयर, दो ऐसी चीजें होती हैं जो कि बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट है करने में। सबसे पहली चीज, जैसा मैंने आपको बताया, यहाँ पर सिर्फ सिंगल पॉलीमरेज नहीं है, यहाँ पर 3 और पॉलीमरेज हैं इन एडिशन टू दैट प्रेजेंट इन ऑर्गेनली। ऑर्गेनली में जो पॉलीमरेज प्रेजेंट है दैट इज प्रेजेंट, उसका तो कोई रिप्लेसमेंट नहीं है, लेकिन यहाँ पर उसके अलावा 3 और आरएनए पॉलीमरेज प्रेजेंट है जिनमें डिवीजन ऑफ लेबर है। डिवीजन ऑफ लेबर मतलब पॉलीमरेज 1 है, कुछ और काम करेगा, समझ लीजिए आरआरएनए की प्रोसेसिंग करता है, आरआरएनए फॉर्मेशन करता है। समझ लीजिए पॉलीमरेज 2 है, वो क्या करेगा, आपका एमआरएनए बनाएगा। जो 3 है वो समझ लीजिए आपका टीआरएनए में हेल्प करेगा। सो इस तरीके से आपके अलग अलग जो है, अलग अलग तरीके से आपके अलग अलग फंक्शन करेंगे अलग अलग जगह पर। पॉलीमरेज 1 करेगा आपका आरआरएनए के लिए, आरआरएनए की सिंथेसाइज करेगा। तो यहाँ पर सब यूनिट्स होती हैं, 28S सब यूनिट, 18S सब यूनिट, 5.8S सब यूनिट, सब की सब के लिए जो काम करेगा दैट इज आरएनए पॉलीमरेज 1। आरएनए पॉलीमरेज 2 इज रिस्पॉन्सिबल फॉर एचएनआरएनए। एचएनआरएनए इज व्हाट, हेटरो न्यूक्लियर आरएनए, हेटरो न्यूक्लियर आरएनए। हेटरो न्यूक्लियर आरएनए क्या करता है बेसिकली, इसको हेटरो क्यों बोलते हैं, बिकॉज इट इज नॉट यूनिफॉर्म। यहाँ पे एक्सॉन लगा हुआ है, यहाँ पे इंट्रॉन लगा हुआ है, यहाँ पे एक्सॉन, यहाँ पे इंट्रॉन, इस तरीके से दिस इज नॉट यूनिफॉर्म। ऑलराइट, एंड सिंस इट इज नॉट यूनिफॉर्म इट इज कॉल्ड एज हेटरोजीनस न्यूक्लियर आरएनए, हेटरोजीनस क्योंकि नॉन यूनिफॉर्म सा है। सो एचएनआरएनए इज बेसिकली समवट लाइक द प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट आपके, जहां पर एक्सॉन्स भी हैं इंट्रॉन्स भी हैं। उसके बाद वो प्रोसेसिंग के बाद क्या करता है, प्रोसेसिंग के बाद फिर आपका ये एमआरएनए बनता है। ओके, देन RNA polymerase 3 that will help in the tRNA formation. Then there is sRNA and snRNA that is small nuclear RNA. So in सब की formation में भी आपका जो है help करता है RNA polymerase 3. So अलग अलग type के 3 और polymerase हैं यहाँ पर, 1, 2, 3. इसको आप R से याद कर सकते हैं, इसको आप M से याद कर सकते हैं, and इसको आप T से याद कर सकते हैं, क्योंकि question यहीं से पूछा जाएगा. So what is the trick basically, RAMET. वॉवेस को हटा दीजिए आप, रैमेट वर्ड बचेगा। जब आप क्लोन्स पढ़ते हैं प्लांट्स में, जब आप क्लोन्स पढ़ते हैं तो वहां पर एक वर्ड आता है रैमेट। तो रैमेट में क्या है, आर एम और टी, दिस इज 1, 2, 3, यानी पॉलीमरेज 1 जो है आर आर एन ए के लिए काम करेगा, पॉलीमरेज 2 जो है एम आर एन ए के लिए काम करेगा, और एम आर एन ए किससे बनता है, एच एन आर एन ए से। सो इट्स ऑब्वियस कि अगर ऑप्शन में वो भी होगा तो आप लोग कर देंगे। एंड 3 विल वर्क फॉर द ट्रियान, टी आर एन ए। ओके, दिस इज वॉट वी एग्जैक्टली वॉन्ट टू लुक ओवर हेयर। देन सेकेंड इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम क्या है, पहली इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम तो ये कि इतने सारे के सारे जो है कॉम्प्लेक्सिटीज इस वजह से हैं कि इतने सारे आपके आरएनए पॉलीमरेज है। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आपको स्प्लाइसिंग करनी पड़ती है। स्प्लाइसिंग जैसा कि हमने देखा लास्ट स्लाइड में, यहाँ पर आपको स्प्लाइसिंग करनी पड़ी, यहाँ पे आरएनए स्प्लाइसिंग करनी पड़ी टू रिमूव द इंट्रॉन्स। टू रिमूव द इंट्रॉन्स यू हैव टू डू द आरएनए स्प्लाइसिंग। ऑलराइट, सो ये आपको यहां पर करनी पड़ी, सो दैट्स व्हाई इट इज समवॉट डिफिकल्ट। देन उसके बाद आपका क्या है, देन उसके बाद आपका यह है कि एच एन आर एन ए की प्रोसेसिंग करनी पड़ती है, विच इंक्लूड्स कैपिंग एंड टेलिंग एट टेम्पलेट इंडिपेंडेंट मैनर। टेम्पलेट का उसमें कोई रोल नहीं है, क्योंकि आप यहां पर एक चीज नोटिस करेंगे
कि टेम्पलेट से ये जो स्ट्रैंड है हट चुका है, टेम्पलेट से आपका स्ट्रैंड हट चुका है, उसके बाद ही कैपिंग हुई है, उसके बाद ही टेलिंग हुई है यहां पर। तो ये जो चीज है इसका टेम्पलेट में कोई लेना देना नहीं, क्योंकि हम यहाँ पर कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग नहीं कर रहे हैं। पॉलीमराइजेशन में ऑब्वियसली टेम्पलेट का लेना देना था, क्योंकि टेम्पलेट से ही हमें पूरी इन्फॉर्मेशन चाहिए कि किस तरीके से क्या कोड होने वाला है। यहाँ पे हमें टेम्पलेट का कुछ नहीं करना। सो बेसिकली देयर इज नथिंग टू डू विद द टेम्पलेट ओवर हियर। सो दिस इज टेम्पलेट इंडिपेंडेंट मैनर इन विच द प्रोसेसिंग टेक्स प्लेस। एंड वॉट इज प्रोसेसिंग, वट आर द इम्पोर्टेंट कॉम्पोनेंट्स ऑफ प्रोसेसिंग। सबसे पहली बात यह है कि कैप लगेगी ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट एट 5' एंड, ओके, मिथाइल ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट, सो MGPPP से हम बोलते हैं। देन एट 3' पोजिशन देर विल बी टेलिंग, पॉलीएडिनाइलेट का जो है वहां पर टेल लग जाएगा, 200 के आसपास एडिनाइलेट रेसिड्यूज आकर आपके अटैच हो जाएंगे। ऑलराइट, सो दिस इज अबाउट द ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस एंड आई होप दैट यू एंजॉयड द वीडियो वेरी वेल। आई होप आप लोगों को कॉन्सेप्ट पूरा समझ में आया होगा। अगर आप लोगों को ट्रांसक्रिप्शन समझ में आया देन डू हिट लाइक बटन, शेयर दिस वीडियो विद योर फ्रेंड्स, सब्सक्राइब टू आवर चैनल अनअकैडमी स्टूडियोज प्लेसिबो, एंड मेक श्योर कि आप अपने दोस्तों को बताएं इस चैनल के बारे में। और प्लस सब्सक्रिप्शन अगर आप ले सकते हैं, इफ योर फाइनेंशियल कंडीशंस आर गुड, देन यू कैन टेक द प्लस सब्सक्रिप्शन बिकॉज इट इज रियली वेरी हेल्पफुल। सिर्फ मैं नहीं, काफी सारे और भी टीचर्स आएंगे, तो काफी सारे और टीचर्स हैं जो आपके फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी का जो कोर्स है एक साल के अंदर पूरा कराएंगे। सो देयर आर लॉट ऑफ गुड पॉइंट्स अबाउट द प्लस कोर्स, तो आप जाकर उसे जो है सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक यू सो मच गाइज, एंड मैं मिलूंगा आपको अगली वीडियो में एक बहुत ही अच्छे टॉपिक के साथ। इट्स गोइंग टू बी जेनेटिक कोड्स। थैंक यू।